भगवान सभा को छोड़ चले करके रणगर्जन घोर चले। सामने कर्ण सकुचाया सा आ मिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धरकर ले चले उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाय अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने किया कुछ कहा नहीं बीस व्यंग कहां तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मत वाला है कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है मती गई मूड की मारी है। दुर्योधन को बोधू कैसे इस रण को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर सोनित की तप्त धार भीतर विधवाओं की पुकार। निरसन बिसड़ल बिल्लाएंगे बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं शांति को छिपा किस ओट धरूं। सब राह बंद मेरे जाने। हाँ एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं जल सकती है समराग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की आस उसे तुझसे जय की विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनी घटना कराल तू प्रथा कुछ का प्रथम लाल। बंसूत अनादर सहता है कौरवों के तल में रहता है। सरचाप उठाए 8 प्रहर पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा अब कहां मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे है जहां 5 भ्रात तेरे। बिछुड़े भाई मिल जाएंगे हम मिलकर मौत मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय श्रेष्ठ बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती सम्मोद उतारेंगे सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद त्राण भीम पहनाएगा धर्म धीर श्रवण डुलाएगा। प्रहरे पर पार्थ प्रवर होंगे सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उतरा बनाएगी पांचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुवग होगा आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे असली स्वरूप में जानेंगे। कोई मणि को जब पाएगी कुंती फुली ना समाएगी। रणना से रुक जाएगा कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरु राज्य समर्पण करता हूँ साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज रण रोक सके तू का हर भावी शोक सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है। दिन मणि से सुनकर वह गथा मैं भोग चुका हूँ गलान व्यथा। सब ध्यान जन्म का धरता हूँ उन मन या सोचा करता हूँ। कैसी होगी वो माँ कराल निज तन से शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको पालती उदर में रखकर जिसको जीवन का अंश खिलाती है अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं नागिन होगी वो नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नारी नहीं कुल पाली थी सरपड़ी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका हे था सुत के समाज बढ़कर प्रियता। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया माताओं को बदनाम किया। माँ का पैन पिया मैंने उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही सबकी भौ मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणता जो कुछ बिता मुझ पर बिता। मैं जात्र गोत्र में दीनहीन राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था कह क्षुद्र पुकारा जाता था। पर पत्थर की छाती फटी नहीं कुंती तब भी कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य था माँ की ममता पर हुई व्यथा। छिपकर भी तो सुध ले न सकी छाया आंचल की दे न सकी।
पांच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली, कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है? क्या पांच पुत्र के हो जाने पर, सूत धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर? नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ, वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव का जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुवंग लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन में कौन मुझे भरकर, ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जन्नी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, निरपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते हैं जिसे असल जीवन देने आया वो दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। है ऋणी कण का रोम रोम जानते, सत्य सूर्य सोम तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर, पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घन घोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय, संसार मुझे धिक्कारेगा, मन ही मन विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही नहीं सहूंगा विषम ढंग, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डरकर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे, मिट्टी समान लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुंह दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे हैं आर्य कुंती के मुख से, कृपाचार्य सुन वही हुए लज्जित होते। हम क्यों रण को सज्जित होते, मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न जाते कभी बन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कुल किनारा है। ले लील भले यह धार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्मधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सर्वश्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठाकर चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव ये सुयश सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुछ को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों के धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत में पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चिकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से बिचलूंगा क्या। रण में कुरपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु की छाह गई मैंने, उस पर ना वार चलने दूंगा। कैसे
कुठार चलने दूंगा, जीते जी उसे बचाऊंगा या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोल सकता है धन। धरती की तो क्या बिसात आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं। यदि चले वज्र दुर्योधन पर तो ले लूं बढ़कर अपने ऊपर, कटवा दूं उसके लिए गला चाहिए मुझे और क्या भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएगा कुरुराज ताज, लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको नहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं, क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धन राशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, आगड़ी समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपने कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूं केवल दान की। देव सरितान निर्बल करतल से धरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभूत अतलप्य हास कुल, चाक्य चिक्य कुल क्षण विलास। पर वह भी यहाँ गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रत्न लुटाने को। जग में न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाब शिखर होते, कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता वह कहीं पहाड़ों में है, सैलों की फटी दरारों में है। होकर समृद्धि सुख के अधीन मानवता होता निर तपछिड़ सता किरीट मणिमय आसन करते। मनुष्य का तेज हरण नर विभव हेतु ललचाता है, वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया के पल नर भले बने, सुमधुर कोमल पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अंधड़ के जिए बिना वह पुरुष नहीं कहला सकता। विघ्नों को नहीं हिला सकता, उड़ते जो झंझावातों में, पीते जो वारी पर पातों में। सारा आकाश अयन जिनका, विस्दर भुजंग भोजन जिनका, वही फणिबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षीराज सिर पर, न चाहिए मुझे ताज दुर्योधन पर। विपद घोर सकता न किसी विधि उसे छोड़, रण खेत पाटना है मुझको, अहिपास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता हूँ, सामने पड़ले घबराता हूँ। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली जैसी नसें कड़कती है। चाहता हूँ तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं या समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अवसर नहीं कीजिए केशव। धन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे ही उसे दबा रहिए, वैसे जान यदि जाएंगे सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से ना वे छूट पाएंगे। अच्छा अब चला परिणाम आर्य, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, सर के चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में बिहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधे उतर गया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले वीर सतबार धन्य, तुझसा न कोई मित्र अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का भूषण महान।